ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰੀਫਿੰਗ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਲੋਕਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੜਕੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ, ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ SGPC ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ SGPC ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੈਟਰ ਹੈੱਡ 'ਤੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਲਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੇਸ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤਾ FIR ਨੰਬਰ 12 ਅੰਡਰ ਸੈਕਸ਼ਨ 295A ਐਂਡ 304 IPC ਕਲਪੇਬਲ ਹੋਮੀਸਾਈਡ ਨੋਟ ਅਮਾਊਂਟਿੰਗ ਟੂ ਮਰਡਰ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕਲਪੇਬਲ ਹੋਮੀਸਾਈਡ 'ਚ ਇਨਵੋਲਵਡ ਆ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਰਮਨਦੀਪ ਆ। ਵੀ ਹੈਵ ਡਿਟੇਨਡ ਹਿਮ ਐਂਡ ਹੀ ਵਿਲ ਬੀ ਅਰੈਸਟਡ ਇਨ ਦਿਸ ਕੇਸ ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਬਿਫੋਰ ਦੀ ਕੋਰਟ। ਜਿਹੜੇ ਵਿਕਟਿਮ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ, ਵੀ ਆਰ ਔਨ ਦੀ ਵਰਜ ਆਫ ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਦੈਟ ਪਰਸਨ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ, ਦੋ ਟੀਮਸ ਉਹਨੂੰ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੈਕਟਸ ਅਜੇ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਆਈਡੈਂਟੀ ਬਾਰੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਧਿਆਨ 'ਚ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਏਗਾ। ਬਟ ਵੀ ਆਰ ਆਲਮੋਸਟ ਔਨ ਦੀ ਵਰਜ ਆਫ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈਂਗ ਦੈਟ ਪਰਸਨ। ਦ ਮੇਨ ਅਕਿਊਜ਼ਡ ਹੈਜ਼ ਬਿਨ ਅਰੈਸਟਡ, ਡਿਟੇਨਡ ਐਂਡ ਅਰੈਸਟਡ, ਐਂਡ ਵੀ ਵਿਲ ਟੇਕ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ। ਫਰਦਰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਵਿਲ ਬੀ ਡਨ ਬਾਈ ਅੰਡਰ ਦੀ ਸੁਪਰਵਿਜ਼ਨ ਆਫ SSP ਕਪੂਰਥਲਾ। ਇਨ ਦਾ ਮੋਰਨਿੰਗ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ 4 ਵਜੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਪੂਰੋ ਐਕਟਿਵਲੀ ਐਕਟਡ ਔਨ ਦੈਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ, ਮੇਡ ਆਲ ਐਫਰਟ ਟੂ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਪੀਸਫੁਲੀ। DIG ਜਲੰਧਰ ਰੇਂਜ ਭੂਪਤੀ ਸਾਹਿਬ, SSP ਕਪੂਰਥਲਾ, SSP ਜਲੰਧਰ ਰੂਰਲ ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਸਟਡ ਆਫਿਸਰਸ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਟੀਮ ਨੇ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨੀਗੋਸ਼ੀਏਟ ਕਰਕੇ ਇਸ ਲੋਕ ਜੈਮ ਨੂੰ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕੀਤਾ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਗੱਲ ਦੇ ਵਧਣ ਨਾਲ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਗੱਲ ਦੇ ਫੈਲਣ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਲਈ। ਇਟ ਵਾਜ਼ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵਰਕ ਡਨ ਐਂਡ ਅਜੇ ਤੱਕ ਦੀ ਤਫਤੀਸ਼, ਯੈਸ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਕ ਅਕਿਊਜ਼ ਅਸੀਂ ਡਿਟੇਨ ਕੀਤਾ, ਅਰੈਸਟ ਕੀਤਾ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਲਈ ਆਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਕੋਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਦੀ ਸਾਡੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਪੜਤਾਲ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਲੋਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਇਜ਼ ਇਨ ਕੰਟਰੋਲ, ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਪੀਸਫੁਲ। ਵੀ ਵਿਲ ਰਿਕੁਐਸਟ ਜਨਰਲ ਪਬਲਿਕ, ਵੀ ਵਿਲ ਡੂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵੀ ਵਿਲ ਡੂ ਇਟ ਔਨ ਮੈਰਿਟ, ਪਲੀਜ਼ ਟਰਸਟ ਅਸ ਐਂਡ ਮੇਨਟੇਨ ਪੀਸ ਐਂਡ ਹਾਰਮਨੀ ਸੋ ਦੈਟ ਦਿਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਅੰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ। ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਮਿਲਿਆ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਾਲਿੰਗ ਕੀਤੀ ਉਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ, ਔਰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਹੈਗਾ, ਉਸ ਬਾਰੇ ਮਤਲਬ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਦੇਖੋ, ਲੋਕਲ SP ਦੀ ਟੀਮ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਟਰ, ਯੈਸ ਵੀ ਹੈਵ ਗੋਟ ਫਿਊ ਲੀਡਸ ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ ਸਮ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰਸ, ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ 1 or 2 ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਂਡ ਉਹੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਦੈਟ ਵੀ ਆਰ ਔਨ ਦੀ ਵਰਜ ਆਫ ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਦੀ ਪਰਸਨ ਹੂ ਇਜ਼ ਡਿਸੀਜ਼ਡ ਵਿਕਟਿਮ। ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਵੀ ਵਾਂਟ ਟੂ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਦੈਟ ਪਰਸਨ ਸੋ ਦੈਟ ਵੀ ਕੈਨ ਫਰਦਰ ਪ੍ਰੋਸੀਡ ਐਨ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ, ਟੇਕ ਦ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰਮਨਦੀਪ ਫੜਿਆ ਆ, ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ, ਔਰ ਤਫਤੀਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵਿਦਨ ਨੈਕਸਟ 24 hours ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਕਲੀਅਰ ਦ ਮੈਟਰ ਫਰਦਰ। ਦੇਖੋ, ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਇੱਕ ਸੁਖੀ ਨੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਸੁਖੀ ਕੌਣ ਆ। ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੋਐਕਟਿਵਲੀ 2 ਪੁਲਿਸ ਟੀਮਸ ਤਾਈਦ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਸਰ 3 ਘੰਟੇ ਸਰ ਕਦੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਸਰ? 3 ਘੰਟੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਬੰਦਾ
कि पुलिस अपनी उत्थे टाइम सिर नहीं पहुंची, असीं उन्हूं बचा सकते सी, अगर उन्हें कोई बेअदबी नहीं की, असीं कह रहे हैं बेअदबी नहीं की, तो असीं उन्हूं बचाया जा सकता सी। और उत्थे दे जिहड़े गुरुद्वारा साहब दे विच जिहड़े कह रहे सिख कह रहे जी असीं पुलिस कोल आप चल कर गए, और मतलब कि अपनी पुलिस तुसीं कितने प्रोएक्टिव आ, तो प्रोएक्टिव पॉइंट कितने नज़र आया मैं दसो सर। तुहाडा सवाल वाजिब आ सरे दस्त, इंज लगता है मैनू भी शुरू च इंज लगता सी कि असी पुलिस पार्टी प्रोएक्टिवली एक्टिव की है कि नहीं की जी। जदों मैं पुलिस टीम की अपनी की गल सुनी आके उदे तो गल एक सामने आती है कि गुरुद्वारा साहब का कॉम्पलैक्स सी, गुरु साहब छेवें पातशाह पातशाही का गुरद्वारा है, सानू बड़ा डेलीकेटली चलना पाया क्योंकि कोई भी पुलिस ने पुलिस से साडे किसी पुलिस मुलाजम कोई इंज की गल ना होए जिहड़ी गुरुद्वारा दे प्रोटोकॉल नू भंग करे जां कोई बेअदबी दी हद तक साडे ते गल आउंदी। पुलिस ने बड़ी डेलीकेटली हैंडल कीता है, जिहदे तों सानू इह लगदा कि इमीजिएट शायद डिले होई है, पर जदों तुसीं पूरी नू घोखोगे पड़ताल करोगे जिहड़ी पुलिस टीम ने उहनू हैंडल कीता है उहनां दी जदों तुसीं गल सुणदे हो ते बिल्कुल क्लीयर गल आउंदी है कि उहनां ने जिहनू कहिंदे आ ना कि इक धारते चल के इतों तक पहुँचे ने, फिर भी उस डेड बॉडी नू इन्ने प्रेशर के बावजूद उस डेड बॉडी नू एक्सट्रिकेट किया है, इस अक्यूज नू गिरफ्तार किया है और तफ्तीश अगे होएगी। जड़े बंदे की डैथ हुई है उसकी आइडेंटिफिकेशन दे असी ऑलमोस्ट लागे पहुँचे, जड़े अजे तक क्ल्यू मंगे ने, बाकी तफ्तीश का हिस्सा है। मैं इन्नी गल इंश्योर कर सकता तुहाडे कोल सारी टीम साडी पुलिस की बैठी है, डी जी साहब डायरैक्टली डी जी साहब पंजाब गौरव यादव साहब सिर्फ सवेरे 5 बजे तो पहलों तो मोनीटर कर रहे हैं, असी मैरिट ते हकीकत अनुसार फैक्ट्स बेस्ड आया है कल्पेबल होमीसाइड आया है मर्डर आया ये कॉन्सपरेसी आया ये कोई डिले हुई आद किसी होर का रोल हैगा कि नहीं, ये सारी टीम एस पी फगवाड़ा और एस एस पी कपूरथला की टीम के अंडर ये सिरे ते पहुँच गए। पड़ताल जड़े मौके ते अफसर सी उस पड़ताल तो मैं दावे ना कह सकना कि किसी किस्म की गुरद्वारा साहब के अंदर जिथे गुरु ग्रंथ साहब का प्रकाश है जां कोई यह जी घटना जिद ने लगता हो बेअदबी हुई है साढ़े को इस वक्त योजा कोई सबूत नहीं। अक्यूज्ड अज पेश किया जाएगा, नंबर टू दो टीम गठित की गई उन्होंने हेड्स कौन है? इको टीम हैड कर रही है एस पी फगवाड़ा अंडर द सुपरविजन ऑफ एस एस पी कपूरथला मैडम वत्सला, ठीक है, शी इज मॉनिटरिंग इट। जड़िया अगे टीम्स बनिया ने वो वख वख चीज़ां नू आइडेंटिफाई करन तफ्तीश नू फर्दर अगे लिजाण वास्ते कर रही हैं, जिहदे च प्रेजेंटेड इन द कोर्ट टुडे लेट दिस बी डिसाइडेड बाय द टीम हु इज इन्वेस्टिगेटिंग। सर रमन ने एक मंगू मार्शल ने की कर रहे सी इत्थे रहंदे सीगे कि जां कल ही आए सीगे? अजे तक दी साडी सरेदस्त पड़ताल तों जो असी चैक कीता आ वो कल ही इत्थे आया सी और रात उत्थे रुकिया सी। सर वीडियो विच कह रहे आ जी, वीडियो विच सर वो कह रहे आ कि मैं नहीं, वो कह रहे मैं कतल कीता, उन्हें कहा मैं शरेआम कह रहे मैं कतल कीता, और वो कहंदा मैं ईमानदार हां, मैं कोई वो नहीं कीती हैगी मर्डर, नहीं मतलब किसी तरह की बेअदबी भी नहीं कीती, और उहदे बावजूद उहनू मतलब उहनू जान दे मतलब उहदी कर दित्ता, और उहनू सर उहदे ते एफ आई आर 304 एक्सीडेंटली 302 क्यों नहीं लगदी सर? एक मिनट, वेरी गुड, आई एम हैप्पी कि तुहानू इन्नी नॉलेज है। एक तो गल ये है कि परचा 304 च होया, 304 ए च नहीं होया। कानून कायदा यह कहता है कि जिहड़ी पहली एफ आई आर दर्ज करते हैं जो एफ आई आर का कंप्लेंट का मजबून है उन्हां दीयां धारावां नूं देख के परचा हुंदा है, ठीक है, साडे कोल इह भी ताकत नहीं है कि असीं उहनूं उस टाइम परचा दर्ज करन तों पहलों पड़ताल पड़चोल करिए। जो सरेदस्त हूब हू उस तहरीर दे विच स्टेटमेंट दे विच जिहनूं 154 CRPC दे तहत असीं लिया आ, जो तहरीर सी उहदे मुताबिक 295A 304 ए मीनस कल्पेबल होमीसाइड नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर। लेकिन आ जिहड़ी तुसीं गल दस रहे हो कि उहने मन्निया कि मैं कतल कीता है, मैं कर रहा है, यस वेरी क्लीयरली ये साडे ध्यान च वी गल आ, और ये जरूरी नहीं है कि 304 का परचा होया तो 304 च ही रहेगा, 302 च भी होएगा,
उहदे लई सानू फर्दर इन्वेस्टिगेशन ऑलरेडी साडी डिस्कशन हो चुकी आ जो तफतीश दे विच आएगा जे कतल होएगा तो मैं दावे ना कह सकदा कि साडी तफतीश कतल का ही परचा प्रोसीड करेगी इन्वेस्टिगेशन इस तो घट नहीं करदी सारा हथियार आइडेंटिफाई होया जिहड़ा वरत्या गया हथियार सानू आइडेंटिफाई होया वो यदि तफतीश के दौरान पुष्किल के दौरान जो रिकवर हो जाएगा वी विल लेट यू नो कि हथियार कि गुरुद्वारा साहब चो भी कदों आया और कदों गया और कदों एंट्री की मैं दोबारा दस रहा कि सीसीटीवी फुटेज कि वह कदों आया कितने गया ये दोनों का किवें कॉन्सीडेंस होया कि दोनों उस टाइम तो कट्ठे से एक टाइम पर दोनों जने कितों आए All is being investigated. ठीक है मैं investigation ते for the time being जे मैनू knowledge भी होए तो मैं comment नहीं करना चाहूँगा ता करके साड़ी investigation hit ना होए मैं एक गल assure करता है तफतीश merit ते होएगी SSP कपूरथला मैडम वत्सला उन्हों monitor कर रहे ने SP फगवाड़ा तफतीश नू directly तफतीश कर रहे ने DIG जलंधर range monitor कर रहे ने ओनली अश्योरेंस साड़ी ये है कि जे कतल आ तो 304 च नहीं रहेगा ठीक है अजे तक जो सानू सरे दस्त सज्जे खब्बे तो साड़ा जिहड़ा तरीका आ पता करन दी कि इंसान कौन आ उहदे तहत ये निहंग है ठीक है लुधियाने का रहने वाला आ इहदी वाइफ का नाम नैन्सी है इहदे बच्चे भी ने ये होर भी केसिस च जेल च रहा है ठीक है अजे तक की साड़ी जो वह भी मैं फिर सरे दस्त कह रहा कि जड़ी पड़ताल की है वो तो यह लग्या कि कतल का पहल परचा शायद ये खिलाफ़ पहला कतल का जल्टपल होमसाइड तो मौत कोई गल हुई है एग्जैक्टली कि क्यों वीडियो तो आ गई सामने पर कि यह कन्वरसेशन जो इन्ना रेज आ गया कि उन्हें कतल करता ऑल दिस इज बीइंग लुकड इन टू कि आया उन्हें रेज इस करके किया कि उन्होंने शक पिया कि यह बेअदबी कर आ रहा है ठीक है वो कितने बैठा सी कितने उन्होंने कढ़िया गया किहड़े कमरे च लिजाया गया कदों उन्हों का की होया ये जड़ी CCTV की फुटेज अंदरली तो बहरली है वो तफतीश लिया के तफतीशी टीम जड़ी है और SSP कपूरथला तुहानू जरूर क्लैरीफाई करनगे विद द नैक्सट 24 आवर्स सुनन चाह रहा जी सुनन चाह रहा है केंद्र जी वो अपना गुरदा साहब ग्रंथी साहब जदों सिटी थाना दे विच जाके शिकायत खुद दर्ज करवाण गए उते उस तो बाद की केंद्र आ केंद्र उन्होंने निहंग सिंह सीगे जिहड़े उन्होंने मतलब अपना हाइपर होके तो उन्हों मतलब कर दिता और जदों आके देखिया वो केंद्र थोड़ा जिहा वो भी कहता भी आ किदां होया उहदे बारे तुसीं थोड़ा क्लैरीफाई करोगे मैं दोबारा क्लैरीफाई कर देना हालांकि इस सवाल का मैं जवाब दे चुके हाँ जी सारी टीम मौके पर सी ये गल क्लीयर करनी कि जदों उस बंदे दी मौत हुई है किन्ना हालातों हुई है अजे तक साढ़े को जड़ी तहरीर आई है 295A और 304 च आई है लेकिन जो तुसी कह रहे हो ये तथ जड़े ने ये भी सामने आ रहे ने इना तथ्यों नू अखां ओले ना मैं कर सकदा ना तुसी कर सकोगे कि सारा कुछ CCTV फुटेज ते आ उहदे वास्ते शामिल तफतीश करना बंदियां नू जड़े जड़े मौके पर हाजिर सी जड़ा कह रहा कि मैं छड़न गया सी जिन्हें वीडियो बनाईया जिन्हें अपलोड कीतियां साडे कोल सफिशेंट मटीरियल सरकमस्टेंशियल एंड डिजिटल एविडेंस हैगा आ कि जे कतल होया आ ते 302 दे विच एक कन्वर्ट होएगा सर जिहड़ा वैपन किहड़ा यूज किया गया जिहड़ा उन्हें मारन लई किहड़ा किस की यूज किया गया इट इज शार्प एजड वैपन यूज होया कृपान कह सकदे कृपान भी हो सकती है छोटा गात्रा तलवार भी हो सकती है किस जगह पे सर किता बात पोस्टमार्टम दी रिपोर्ट तो बाद मेडिको लीगल रिपोर्ट आएगी तो वी विल बी एबल टू टैल यू दैट इज पोस्ट बॉडी असी मॉर्चरी रखी है आइडेंटिफिकेशन की पूरी करके साडा PPR का जापता पूरा करके मेडिको लीगल रिपोर्ट आएगी तुहाडे ध्यान च लैंदी जाएगी सर जिहड़ी बॉडी आ बॉडी भी जलंधर भी नहीं हुई 295 फिर पता लग गया जी जो मैं दोबारा दस रहा जी जो तहरीर लिखाई गई है उस तहरीर दे बेस ते जो धारावां बन दियां सी असी एक वारी लगा दिया धारावां दे तहत भी मैडम इनक्वायर करनगे सारे यस वाकई होई कि यस सर बॉडी जिहड़ी है जापता 154 CRPC पढ़ के देखो ठीक है और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच दी जजमेंट देखो जो तहरीर है उहदे बेसिस ते असी परचा दर्ज करना हुंदा सर पोस्टमार्टम जलंधर होएगा जी फगवाड़े करवा रहे
किथे करवा रहे हो जी पोस्टमार्टम? सो जिथे भी लीगली रिक्वायर्ड होएगा दे विल डू द पोस्टमार्टम ऑफ द बॉडी एंड बोर्ड तो बॉर्डर ओदा पोस्टमार्टम होएगा सो दैट एवरीथिंग इज क्लीयर मिनट टू मिनट। सर हुन बॉडी सर सिविल हॉस्पिटल मोर चीज दिखाई है जहां सर जंदर दैट इज पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन वो अच्छा तो सर तनु असि नहीं बता सकते कि किथे रखा है। देखो आई डोंट थिंक कोई एनी वड्डी लंबी चौड़ी गल है बॉडी वी हैव नथिंग टू हाइड की बॉडी किथे रखी सानू कोई प्रॉब्लम नहीं है। वेयर इज द बॉडी क्रिमिनेशन तो नहीं होगी? नहीं जी नहीं, जितनी देर तक बॉडी आइडेंटिफाई नहीं होंगी उतनी देर तक पोस्टमार्टम कंप्लीट नहीं होएगा। फर्स्ट अटैम्प्ट विल बी टू आइडेंटिफाई द बॉडी आइडेंटिफाई द परसन इनवॉल्व द फैमिली ऑफ द परसन इट्स अ डेथ ऑफ अ परसन वी हैव लॉस्ट अ हो सकता जी जलंधर लै गए जो जलंधर मॉर्चरी है तो जलंधर हो दसो कितने की प्रॉब्लम है तुम नो प्रॉब्लम बेस्ट फैसिलिटी मॉर्चरी की जी अवेलेबल है क्योंकि सानू बॉडी एक दिन रखनी पै सकती है इट इज़ इन जलंधर ठीक है देर इज नथिंग टू हाइड फ्रॉम यू एंड पब्लिक लड़का मरिया है जी कुछ आइडेंटिफाई हुई है भी कितने हुण तक दी सर इन्वेस्टिगेशन कितने कदा सकर कितने दा मैं तुहानू सिर्फ एक वर्ड यूज किया मैं रिपीट करदा काइंडली ये ब्रदर वी आर ऑन द वर्ज ऑफ आइडेंटिफाइंग दैट पर्सन एक तो होंगे नहीं हवा च गल कर रहे हैं एक है कि बेस्ड ऑन टिल नाओ जो साढ़े को गल आई है वी आर ऑन द वर्ज ऑफ आइडेंटिफिकेशन ऑफ द पर्सन। सर सिंगल क्वेश्चन सर ये मतलब तुसी जे देखा हो ये जो भाषा लग रही है पंजाबी है और कोई अदर स्टेट का भी हो सकता है भाषा लग रही मतलब जो लड़का लड़का जो बोलता वीडियो च बोलता पे है वो पूरी तरह पंजाबी नहीं बोलता उस सो ओदी भाषा जिहड़ी है नॉर्थ इंडियन भाषा तो पंजाबी भाषा मिक्स है जी ठीक है सो ही कैन बी ऑफ पंजाब ऑफ दिल्ली ऑफ हरियाणा इन तीन स्टेट चो किसी ना किसी स्टेट का हो सकता है। दोसांझा नाम लिया फगवाड़ा नाम लिया और मतलब वो जो कह रहे हैं मतलब ये नाम उन्हें पता होएगा फिर मतलब मैं तुम्हें एक गल दस रहा दोबारा प्लीज दस रहा काइंडली जी वी आर वेरी श्योर वट वी आर डूइंग जी वी आर ऑन द वर्ज ऑफ आइडेंटिफिकेशन ऑफ द परसन वी विल श्योरली लेट